बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बताऊंगा कि स्विच बॉक्स दीवार में कैसे लगाते हैं। सबसे पहले सीमेंट अच्छी तरह लगा लें। सीमेंट लगाने के बाद बॉक्स को फिट करें। बॉक्स को अच्छी तरह बैठा लें। बिठाने के बाद इसके ऊपर मिज़ान लगाएं। ये देखिए मिज़ान अभी लेवल में हो गया। ये देखिए अभी आपकी बॉक्स बिल्कुल सीधा है। साइड में भी ज़रूर देखें। इधर से भी लाजमी देखना कि बॉक्स जो है नीचे की तरफ झुका हुआ ना हो। थोड़ा सा इसको ब्लॉक से बाहर रखना क्योंकि सीमेंट भी आएगा। ये देखिए दूसरी हमने मुकम्मल बॉक्स सेट कर लिए। ये देखिए ये डबल है, ये रूम की तरफ बॉक्स है और ये इस हाल की तरफ। ये देखिए डबल लगा हुआ है। आप इसको मिज़ान पर रख के चेक कर सकते हैं। इंशाल्लाह सीधा ही होगा। ये देखिए सीधा। हिलबे का तरीका यही लगाने का। अरबी में इसको हलवा कहते हैं। ये देखिए साइड पे ज़रूर देखें क्योंकि ज़्यादा अंदर की तरफ बाहर की तरफ या अंदर की तरफ झुका हुआ ना हो। ये देखिए। और ये जो नीचे 3 बॉक्स हैं ये टीवी के लगाए हुए हैं। सबका लगाने का तरीका सेम ही है। सऊदी अरब में बस यही तरीका है बॉक्स लगाने का। ये देखिए सऊदी अरब में ऐसे काम होता है और यही बॉक्स लगते हैं। और ये किचन है, किचन की फिटिंग है थोड़ी सी नीचे लगाई हुई डिब्बी। ये भी बॉक्स है सॉकेट के लिए और ये भी 2 सॉकेट के लिए, फ्रीज़र लगाने के लिए। ये उनका स्टोर रूम है। स्टोर रूम है, इसमें सामान फ्रीज़र रखने के लिए। ये एसी का पैप है। इधर भी बॉक्स सेट किया हुआ है। बॉक्स आप ऐसे सेट करें, पहले सीमेंट अच्छी तरह लगा लें। सीमेंट लगाने के बाद बॉक्स सीमेंट के ऊपर रख दें। उसके बाद आप ऊपर लेवल रखें। मिज़ान ठीक होने के बाद साइड से देखें। साइड से ज़्यादा बाहर नहीं होना चाहिए क्योंकि फिर सीमेंट अगर कम आएगा तो बॉक्स ज़्यादा बाहर होगा। बस तकरीबन 2 सेंटी बाहर रहना चाहिए, 1 सेंटी 2 सेंटी। और बहुत ही ज़बरदस्त सीमेंट के बाद बिल्कुल बराबर आएगा ये। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकॉन को दबाएं मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।